हाय फ्रेंड, ठंड के मौसम में तो इस तरह की बीमारियों का खतरा और भी बढ़ जाता है। सर्दी में बाहर ठंडी हवाएं चलती हैं तो शिशु और बच्चे बहुत जल्दी से बीमार हो जाते हैं। चलिए, काढ़ा बनाने के लिए हमें जो चाहिए वो ये है। देखिए, 1 चम्मच कसा हुआ अदरक है, 10 से 12 तुलसी के पत्ते हैं। इसके साथ ही 1 चम्मच हम सितोपलादी चूर्ण लेंगे। सितोपलादी चूर्ण कई कंपनियों का आता है, आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। इसके साथ ही आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर, इसको ले लेंगे। और ये हम गुड़ ले लेंगे और इसके साथ ही 1 गिलास पानी लेना है हमें। तो चलिए, काढ़े की रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। हाँ, अभी मैं इसमें हल्दी भूल गई हूँ, हल्दी नहीं रखी है, तो मैं इसमें आधा टीस्पून हल्दी पाउडर भी लूँगी, क्योंकि हल्दी जो है हमारे अंदर से बच्चों की इम्यूनिटी को थोड़ा स्ट्रॉन्ग बनाती है। क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं तो हम उन्हें दवाई नहीं देना चाहते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, 1 गिलास पानी और उसके बाद हम ये सारे जो हमने सामान है, सितोपलादी चूर्ण, हल्दी, अजवाइन, धनिया, इन सबको डाल दिया। और अब हम इस तरह से ये तुलसी के पत्तों को तोड़कर डाल देंगे। इन सबको हम रख देते हैं गर्म होने के लिए, और ये उबलेगा तब तक हम गुड़ को काट लेते हैं। छोटे बच्चों को सर्दी, जुकाम, खांसी, कफ का इलाज करने के लिए तुलसी अजवाइन से बना काढ़ा बहुत ही फायदेमंद रहता है। इसे बनाने के लिए आपको 4 से 5 तुलसी की पत्तियाँ, 1 चम्मच अजवाइन पिसी हुई, अदरक आधा चम्मच, दालचीनी पाउडर 1 चम्मच, हल्दी पाउडर 1 चम्मच, धनिया पाउडर 1 चुटकी, सितोपलादी चूर्ण, और इसके साथ ही थोड़ा सा गुड़ और 1 गिलास पानी की आवश्यकता होती है। गुड़ के अलावा सभी चीज़ों को एक साथ उबाल लें। आपको बता दें कि ये मात्रा हमें 1/3 तक रखनी है। जब ये 1/3 रह जाएगा उबलते उबलते, उसके बाद हम गैस बंद करके इसमें गुड़ डाल देंगे। फिर इस मिश्रण को ठंडा होने के बाद छान लेंगे। अब आप इसे एक कांच के बर्तन में भर के इसको स्टोर भी कर सकती हैं। वैसे 2 से 3 दिन तक तो ये बाहर भी ख़राब नहीं होता है, लेकिन आपको अगर 10-12 दिन इसको चलाना है तो आप इसको स्टोर करके भी रख सकती हैं। 3 दिन तो आप बाहर ही रख सकती हैं। अगर ज़्यादा दिन होंगे तो आप इसे एक शीशी में भर के जो है उसमें फ्रिज में रख सकती हैं। देखिए, उबल गया है, खूब अच्छे से उबाल आ रहा है इसमें, और इसको उबालने देना है जब तक ये 1/3 ना रह जाए। इसी पॉइंट पे हम इसमें गुड़ डाल दे रहे हैं। आप सर्दी के मौसम में बच्चों को इसे काढ़े को रोज़ 2 चम्मच पिला सकती हैं। सुबह उठने के बाद और रात को सोने से पहले शिशु को काढ़ा पिलाना है। काढ़ा पिलाने के कुछ घंटे पहले इसे फ्रिज से निकाल कर गर्म कर लें, और हल्का गर्म होने के बाद ही इसको शिशु को पिलाएं। छोटे बच्चों में सर्दी, जुकाम, खांसी, कफ का इलाज करने के लिए तुलसी और अजवाइन से बना काढ़ा बहुत ही फायदेमंद रहता है। इसे बनाने के लिए आपको जो सामग्री चाहिए वो मैंने आपको बता ही दी है। चलिए, काढ़ा लगभग 1/3 रह गया है, तो इसको गैस स्लो करके अभी हमें और 5 मिनट के लिए पका लेते हैं। देखिए, काढ़ा ऑलमोस्ट पकने के लिए तैयार है, तो हम क्या करेंगे कि अब हम गैस को बंद कर देते हैं और काढ़े को थोड़ा ठंडा होने देते हैं। जब ये हल्का गुनगुना रह जाएगा तो हम इसे एक गिलास में छान के आपको दिखाएंगे। ये स्टेनरी छलनी ले लेते हैं हम, और इसको हम, देखिए, ये 1/3 ही रह गया है, पूरा फुल गिलास पानी है, और ये अब आधा गिलास से भी कम रह गया है। तो इसको थोड़ा सा ठंडा करके हम शीशी में भर लेंगे, और बच्चे को रोज़ सुबह शाम 2 चम्मच देना है। 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच शाम। इससे आपके बच्चे की कफ खांसी दूर हो जाएगी और वो एक खुशहाल लाइफ को अच्छे से जिएगा।
अजवाइन में बहुत से पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो शरीर को हेल्दी और फिट रखने में मदद करते हैं। अजवाइन में एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण भी होता है जो सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है।